हेलो गाइस, आज भी मैं आपको पृथ्वी के बारे में बताऊंगा। जो सभी से पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि है ना, दिन और रात कैसे होते हैं। तो है ना, यहाँ सूर्य मान लो, और है ना यहाँ जैसे इंडिया मान लो, इंडिया ये है। तो है ना यहाँ अमेरिका वगैरह है। तो यहाँ सूर्य है और यहाँ नहीं है सूर्य, यहाँ कुछ भी नहीं है। तो है ना, यहाँ सूर्य की रोशनी यहाँ के देशों पे जा रही है, यहाँ मतलब दिन हो रहा है। और है ना, यहाँ जो है ना, यहाँ के देशों में सूर्य की रोशनी आ ही नहीं रही है, जो है ना यहाँ रात हो रही है, क्योंकि पृथ्वी घूमती इसीलिए हो रहा है। और है ना, पूरा 24 घंटे में होता है ऐसा सब, ये सब। और है ना, जब है ना पृथ्वी, ये मान लो सूर्य है, और पृथ्वी है ना घूर्णन करते हुए है ना सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रही है, मतलब है ना लगाती हो भी एक चक्कर। सॉरी, गिर गया था यार, है ना, सॉरी गिर गया।